ओके, सो अगर तुम्हें भी इस तरह के ट्रेंडिंग और वायरल साउंड इफेक्ट्स अपनी वीडियो में यूज करने हैं और वो भी बिना कॉपीराइट के, तो इस वेबसाइट से तुम इस तरह के हजारों साउंड इफेक्ट्स फ्री में डाउनलोड कर सकते हो और वो भी बिना कॉपीराइट के। सो अगर तुम्हें भी इस वेबसाइट का लिंक चाहिए तो इसका लिंक तुम्हें पिन कमेंट्स और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।